Hello students, now we are again meeting with the same chapter, lesson number 10 of history, okay, page number 47. See, now we are going to see the China. The ancient civilization of China developed and flourished in the valley of the Hunghe River. According to the Chinese tradition, a king named Hongdi introduced agriculture, animal husbandry, wheel cart and chariot boat and clothing in China. Chinese people believe that his queen invented the technique of silk production and silk dyeing. Luoyang, Beijing and Chang'an were among the important cities of ancient China. First of all, the silk was being made by the China, okay, and agriculture, animal husbandry, wheel cart, chariot, boats and other clothing are been also been introduced by the king, Chinese king, that is Huangdi, okay, and this was the inventions of the China in the ancient civilization. Now we will see the Harappa. The earliest civilization of the Indian subcontinent, jo sabse pehla wala civilization hai Indian subcontinent ka, that is Harappan civilization. It flourished in the Indus Valley. Indus is the English word of the name Sindhu. Okay, underline. Indus matlab hi Sindhu River. Harappa is in Punjab and Mohenjo-daro in Sindh are the two cities of Harappan civilization. Punjab and Mohenjo-daro, these are the Harappan civilization. Now they are in Pakistan, Lothal and Dola. Dholavira in the Gujarat and Kalibanga in Rajasthan are among the famous sites of Harappan civilization in India. Cities of this civilization are well known for their systematic town planning. So, ye jo civilization hai, ye kiske liye jyada tar jane jate hain? Systematic town planning ke liye. Okay, the house were built in the block created by the parallel roads that cross each other at the right angles. Jo hum log choraya bolte hain na, jisko चार रास्ते जहाँ पर मिलते हैं तो ये राइट एंगल फॉर्म होता है. ऐसी जो सिविलाइजेशन था, ये हमारा हरप्पन सिविलाइजेशन था. अब देखो, उस टाइम पे कोई इंजीनियर्स नहीं थे, रोड्स बनाने वाले नहीं थे, हाउसेस बिल्ड करने वाले नहीं थे, लेकिन हरप्पन सिविलाइजेशन, ये उसकी खासियत है कि उन्होंने जो उनका सिविलाइजेशन था वो बहुत ही ज़्यादा सिस्टमेटिक था. टाउन प्लानिंग जो था वो बहुत सिस्टमेटिक था, इस वजह से ये सिटीज उस नाम से जाने जाते हैं. ह्यूज ग्रैनरीज एंड स्पेशियस हाउसेस वर द स्पेशल फीचर ऑफ दिस सिटीज. ये जो सिटीज थी, इसमें बड़े बड़े गार्डन्स और स्पेशियस बड़े बड़े हाउसेस, ये ऐसे फीचर्स वाले सिटीज थी. देयर वर बाथरूम एंड लैट्रिन्स इन एवरी हाउस एंड कवर्ड ड्रेनेज सिस्टम विच इंडिकेट द कंसर्न फॉर पब्लिक हाइजीन. वो तभी भी हर जगह पर टॉयलेट्स, बाथरूम्स ये अच्छे से बनाए हुए और ऊपर से जो ड्रेनेज सिस्टम था वो भी पूरा कवर था. इससे पता चलता है कि उन लोगों को पब्लिक हाइजीन की भी बहुत ज़्यादा कंसर्न थे, उस चीज़ की उनकी फिक्र थी. दे वेयर केयरफुली कंस्ट्रक्टेड प्राइवेट एंड पब्लिक वेल्स. प्राइवेट और पब्लिक वेल्स भी अच्छे से कंस्ट्रक्ट किए गए थे. The cities were divided into two or four parts, each with the separate fortification. हर एक सिटी को एक सेपरेट फोर्टिफिकेशन, दो या चार पार्ट में वो सिटीज को डिवाइड किया जाता था. Now see on page number 48, the characteristic of earthen pots of the Harappan and the well baked red in color and the beautiful design like people, leaves and the fish scale were tapped. These pots produced a metallic sound and the Harappan craftsmen were highly skilled in making bronze object and the beads from semi-precious stones of various colors. इस चीज इनकी खासियत जो थी हरप्पन सिविलाइजेशन, उनके जो अर्दन पॉट्स थे उनके ऊपर बहुत ही ब्यूटीफुली उसके ऊपर डिजाइन किए गए थे रेड कलर से. That is of people leaves की design, उसके बाद में जो fish scales होते हैं उसकी design, ऐसे type से उसको अच्छे से decorate किए हुए रहते थे. और जो pots की metallic sound हो, ऐसे भी आवाज़ आने वाले भी pots उस time पर
बनाए गए थे। ओके, ब्रॉन्ज ऑब्जेक्ट्स और बीड्स और सेमी प्रेशियस स्टोन्स यहाँ पर बड़े पैमाने पर उन्होंने यूज करना शुरू किया था। यू कैन सी द किंग हंटिंग अ लॉयन, रेसलिंग, ओके रेसलिंग का आप पिक्चर देख रहे हो, उसके बाद में बोर्ड गेम्स देख रहे हो, मतलब उस टाइम पे स्पोर्ट्स और एंटरटेनमेंट क्या था वो भी हम लोग एक अंदाजा लगा सकते हैं। तो दिस थिंग्स वर इन द ग्रेट डिमांड इन द मेसोपोटामिया। द नेम्स ऑफ द हरप्पन गॉड्स एंड गॉडेस आर नॉट येट नोन। अब उस टाइम पे लोग भगवान के लिए कौन से नाम यूज करते थे वो भी तो पता नहीं चलना है। However, we know with the help of the Harappan seal and the clay fingers that they worship Pashupati, lord of all living animals and the mother goddess. Okay, Devi और Pashupati Nath इनकी वो पूजा करते थे जो कि हर living animals के god है। Okay, now we can see 10.4 sports and entertainment. There were a variety of sports and means of entertainment in the ancient civilization. Hunting and wrestling were the important ones. Games played with the help of board games and the gamesmen were also popular. ज़्यादातर कौन से games उस time पे popular थे? Hunting, wrestling, board games, gamesmen, ऐसे वाले चीज़ें वहाँ पर ज़्यादातर वो लोग अपने entertainment के लिए करते थे ancient time में, है ना? In ancient Egypt, people played a game that was similar to chess. चेस के ही जैसे सिमिलर वाले बोर्ड गेम्स उस टाइम पर खेला करते थे लोग। दिस गेम वॉज प्लेड विद द गेम बोर्ड एंड द गेम्स मैन। इट वॉज नोन एज सेनत। उसको क्या बोला जाता था? सेनत, अंडरलाइन कीजिए। द एंशियंट चाइना ऑल्सो देयर वेयर मैनी गेम्स प्लेड विद द बोर्ड्स एंड द गेम्स मैन। सिमिलर गेम्स वर पॉपुलर इन द मेसोपोटामिया एंड द हरप्पन सिविलाइजेशन टू। चाइना के भी कुछ गेम्स थे जो कि वहाँ पर खेले जाते थे, वो भी यहाँ पर पॉपुलर हुए थे मेसोपोटामिया और हरप्पन सिविलाइजेशन में। मैनी टॉयज आर फाउंड इन द एक्सकवेशन ऑफ हरप्पन साइट। दे इंक्लूड द व्हील, व्रिसल, क्रैटर, बुलक कार्ड, एनिमल्स एंड बर्ड्स ऑन द व्हील्स एक्सेट्रा। अब उस टाइम पर जो छोटे बच्चे थे उनके लिए खेलने के लिए जो खिलौने वो लोग बनाते थे वो भी हमें पाए गए हैं। उन खिलौने के ये नाम यहाँ पर दिए हुए हैं और ज़्यादातर वो वुड के और ऐसी चीज़ों से बनाए जाते थे ताकि बच्चे खेल सके। अब पहले के ज़माने में प्लास्टिक वगैरह तो नहीं थे ना, तो ये हरप्पन टॉयज़ का फोटो यहाँ पर दिखाया गया है। दिस इज ऑल्सो द हरप्पन टॉय, है ना, ये एक्सकवेशन में हमें मिला है। नाउ सी ऑन पेज नंबर 50। म्यूजिक एंड डांस वर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट इन अर्ली सिविलाइजेशन। दे वर एन एंशियंट इनिशियल पार्ट ऑफ द सेलिब्रेटिंग अ फेस्टिवल। एंशियंट पीपल यूज मैनी टाइप्स ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स। इन मेसोपोटामिया अ स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट नोन एज बलाग वॉज वेरी पॉपुलर। आप लोग यहाँ पर फोटो में देख सकते हो ये स्ट्रिंग है, जैसे आप लोग गिटार है, तंबूरा है, आप उसमें देखते हो तार होते हैं, है ना, उसकी वजह से वो म्यूजिकल आवाज देता है। तो उस टाइम पर म्यूजिक, डांस ये भी एक इम्पॉर्टेंट जरिया था उन लोगों को एंटरटेनमेंट का अर्ली सिविलाइजेशन में। इसेंशियली सेलिब्रेटिंग फेस्टिवल्स, फेस्टिवल सेलिब्रेट करते वक्त वो लोग म्यूजिक और डांस वहाँ पर करते थे। एंशियंट पीपल यूज मैनी टाइप्स ऑफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स उन्होंने यूज़ किया, उसमें से एक जो पॉपुलर इंस्ट्रूमेंट है जिसको कि स्ट्रिंग थे वो था बलाग। बिसाइड इंस्ट्रूमेंट्स लाइक क्रम्बल्स, रैटल्स, फ्लूट, ड्रम एक्सेट्रा। ओके, ड्रम्स मतलब बड़ा वाला जो ढोल बोलते हैं, फ्लूट मतलब बांसुरी, रैटल्स और क्रम्बल्स, क्रम्बल्स मतलब जिसके हम लोग ताल बोलते हैं ना, ताल उसको बोलते हैं क्रम्बल्स, वर ऑल्सो प्लेड। द इजिप्शियन किंग्स वर नोन एज पराउस। आप अंडरलाइन कर सकते हो, द इजिप्शियन किंग्स वर नोन एज पराउस। ऑन द ओकेजन ऑफ सर्टन फेस्टिवल द पराउस हिमसेल्फ यूज टू पार्टिसिपेट इन द सेलिब्रेशन एंड द डांस ऑल्सो। द ब्रॉन्ज इमेज ऑफ द डांसर फाउंड इन द एक्सकवेशन एट मोहनजोदारो। मोहनजोदारो के एक्सकवेशन में हमें ये ब्रॉन्ज इमेज डांसर की पाई गई है। ये एविडेंस के वजह से, ये प्रूफ के वजह से हम लोग बोल सकते हैं कि डांस वॉज एन इम्पॉर्टेंट इन द हरप्पन सिविलाइजेशन एज वेल। हरप्पन सिविलाइजेशन में भी डांस ये हुआ करता था।
Till now, we have learned in brief about the history of human civilization and the Stone Age and the early civilization. Next year, we shall study in detail the Harappan civilization that developed in the Indian subcontinent. We shall also study the ancient history of India. इस साल हमने क्या क्या पढ़ाई की है, अगले साल हम लोग क्या देखने वाले हैं, वो यहाँ पर दिया हुआ है. Now we will see a musical string instrument made of gold named balag found in the excavation at the city of Ur, a Mesopotamia site. ये हम लोग देख सकते हैं, इसमें 11 स्ट्रिंग है. इट्स हाइट इज अप्रोप्रिएट 2.1 मीटर. इट डेट्स बैक टू अबाउट 2650 BC. इफ फाउंड इन द ब्यूरियल ऑफ द मेसोपोटेमिया क्वीन, हर नेम वॉज पूबी. ओके, अब आप लोग को ये लेसन हमने समझा दिया है, आपको रीड करना है लेसन, और मैं आपको जो PDF सेंड करूँगी उसके क्वेश्चन आपको लिखना है. एग्जाम के लिए प्रिपरेशन होना जरूरी है, इसलिए आपके नोटबुक्स कंप्लीट होना बहुत जरूरी है. आई होप यू ऑल हैव कंप्लीटेड योर नोटबुक एज आई हैव सेंड यू द PDF ऑफ द लेसन. ओके स्टूडेंट्स, बाय, बेस्ट ऑफ लक फॉर योर स्टडीज़.